हेलो गाइस, स्वागत है टाटा फ्री फॉर्म गेमिंग चैनल पर। आज हमारे ट्रैक्टर का टोजन है। आज हमारे पास है नाट 11 ट्रैक्टर है। ये जो ट्रैक्टर है नाट 11 ये हमारे लेजेंड सिद्धू मूसेवाले के पास भी था। गाइस बातें बहुत होगी, अब हम कराएंगे टोजन को स्टार्ट। भाई देखते हैं कौन जीतता है कौन हारता है। भाई मुझे तो लगता है उसने खींच लिया। नहीं भाई, नाट 11 है गाइस। सही में इस ट्रैक्टर के पास बहुत पावर है गाइस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट जरूर करो गाइस, और मिलते हैं अगली वीडियो में।